गया है मुझे गर्लफ्रेंड बनाने। मैं गरीबों की गर्लफ्रेंड नहीं बनती। ये बोतल अपने सिर पे मार और चल भाग यहाँ से। देखा दोस्तों, शीतल मेरी गरीबी का हमेशा मजाक उड़ाती है। देखा राजू, मैंने तेरी गर्लफ्रेंड को पटा लिया। चल निकल तेरी तो। क्या हुआ यार, हम गरीब हैं तो क्या गरीबों की जिंदगी नहीं होती है? क्या गरीबों की गर्लफ्रेंड नहीं होती है? शीतल ने मुझे धोखा देकर बहुत गलत किया। अब मैं बहुत बड़ा कार बनाऊंगा जो पिंटू के कार से बहुत ही बड़ा होगा, और मैं शीतल के पास जाऊंगा और शीतल को उसकी औकात दिखाऊंगा। जो जो चाहता है मैं कार बनाऊं वो इस वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। देखा दोस्तों, आपसे बात करते करते ये कार बन गया। शीतल देख, मेरे पास भी बहुत बड़ी कार है, लेकिन तू इसमें बैठने के लायक नहीं है, तेरी औकात नहीं है।